दोस्तों आज आप देख रहे हैं कंक्रीट मिक्सचर लिफ्ट मशीन मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्शन। दोस्तों ये देखो पूरी एक तरह की चैसी है। दोस्तों ये देखो चैसी, इंजन का फ्रेम, बाकी दोस्तों ये देखो आगे यहाँ पे जितने आपको स्पेयर पार्ट दिख रहे हैं दोस्तों ये देखेंगे इनमें टायर आते हैं, टायर लगते हैं। बाकी ये देखो दोस्तों स्टीयरिंग, आपको देखो स्पेयर पार्ट दिखा रहा हूँ, सर्विसिंग मैन्युफैक्चरिंग, जी हाँ मैन्युफैक्चरिंग दिखा रहा हूँ। बाकी तो ये देखो इधर, ये देखो फ्रेम्स, हांडी, आपको सारी मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्शन मिलेगी ओनली मोहन मिश्रा मल्टीट्रेड प्राइवेट लिमिटेड। दोस्तों ये 1 बैग वाली मशीन आपके सामने देखो, ये बॉडी यहाँ पे तैयार करी जा रही है। बाकी ये हांडी दोस्तों आपके सामने दिखाई जा रही है, कंक्रीट मिक्सचर लिफ्ट मशीन। और दोस्तों कंक्रीट मिक्सचर 1 बैग मशीन मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्शन आप देख रहे हैं।